Good afternoon, ma'am. Kavya, and I really like the way you are using your virtual platform. But don't be distracted with it, okay? All right, can I request others also to turn on their cameras? Charu, Arjun, Cheshta, Vedan, Sanket. Excuse me, ma'am, I want to tell you a thing. Yeah. That Cheshta is our English ma'am. Okay, I thought she's a student because there is one student. Okay, thank you for informing. Let's wait for a minute because people are joining in. Okay, anyone wants to share anything in that meanwhile? You had a good Diwali break, huh? Something interesting you want to share, something interesting happened during the vacations or the festival. Anything you want to share? Anyone? No one has anything to share. My God, you guys are so good. Very good afternoon. Good afternoon, ma'am. Very good afternoon. Ma'am, I will do study in the it's Diwali. I will study, play, good morning, ma'am. Watch television. Okay. So you did everything. Very nice. You studied also, you enjoyed also, and you played also. Okay. All right. Shagun, you want to say something? Then you may unmute. Excuse me, ma'am. I did this drawing by myself. Oh, wow. That's nice that you did it by yourself. And you've colored it so nicely within the boundaries. That's nice. And you've made the house also in perfect shape, huh? Nice. Yes. Hmm. And this is an aeroplane. Oh, that's an aeroplane, very small one, huh? So why you made it small when your house is big? क्योंकि ग्रेविटेशनल फोर्स इतना ज्यादा हो जाता है कि वो थोड़ा सा टाइनी दिखता है. नो, वो बहुत दूर हो जाता है इसलिए. हाँ, वो ही मैं कहना चाह रहा था. हाँ, ग्रेविटेशन फोर्स का साइज से कुछ नहीं लेना. ओके ओके, शगुन वांट्स टू से समथिंग. यस शगुन. दिवाली के दिन हमने पटाखे नहीं फोड़े और हमने मिठाइयाँ खाई और हमने कैंडल्स जलाई और हमने लक्ष्मी गणेश की पूजा की रात को और दीपक जलाए और कैंडल्स भी जलाई थी. So you had a social Diwali, huh? With all your family members, maintaining your social health, huh? Ma'am. Yes, Charu. Yes. Ma'am, I made this one. Okay, that's nice. Super girl, huh? No, ma'am. Community helper pilot. Huh? So super girl ito wana. You've shown the strength, no? You have shown her strong, yes or no? Yes. Hmm. Right. Great. It's looking beautiful, dear. Okay, I'll mute you all now. After that, Ekansh wants to say something and then we begin with the session. Okay. Yes, Ekansh. Yes, ma'am. Yeah, you want to say something? Ma'am, I made a rocket. Myself. Okay. All right. That's looking pretty. You've used the shapes to make it. That's nice.
Beautifully done. It's so aptly cut and so nicely decorated. Thank you, ma'am. You're welcome. Okay, so now for, you remember in the last class we were discussing about dining etiquettes and all, और हमने social health में ये study किया था, right? अब हम social health के next aspect पे आ रहे हैं, which is relation with myself, okay? Social health का meaning relations होता है, अब हमारा relation और लोगों के साथ तो है ही, हमारे अपने साथ भी तो होता है ना, और अपने साथ हम relation कैसे strong कर सकते हैं, अपने आप को जानकर, अपने आप को पहचान कर, by becoming self-aware, right? So we'll do one activity today. To connect with ourselves, to become aware about ourselves. आज हम थोड़ा सा अपने आप को जानते हैं. Okay? So, quickly go and get a sheet for yourself. Get two sheets ideally. Okay? Because we have two activities. So, get two sheets and your color, sketch colors, color pencils, whatever you have with yourself. So, I'll count till 10. Quickly go and get it. Okay? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Okay, the child who has signed in with the name of Vanika 7B, please unmute yourself. Arjun, please turn on your camera. Vardhan, Tanmay, Ayan, Shaurya, Antra, Ashna, turn on your cameras, dear. Okay, we all are ready with the sheets. Just show me a thumbs up so that I know and I give, tell you what is to be done. Okay, Shaurya, I get a thumbs up. Shagun, I got a thumbs up. Divyansh, all right. Great. Harshit is there. All right. Sanket, please turn off your background because I can't see you apart from your blue, the upper t-shirt or whatever you're wearing. Please turn off the background. Vardhan, please turn on your camera. All right. So what we'll do is, ab dekho, hum sabse pehle apne aap se connect kaise hote hain, ye jaante ki hamare mein kya qualities hai. Right? Ab jaise main Ritika hum. So I am creative and I am reflective. I am hardworking and I am a problem solver. So ye sari qualities na mujh mein hai. Ab aise honey hai. Honey mein kuch qualities hongi jo honey ko honey banati hai. Hai na? Ab ho sakta hai honey aur meri ek quality same ho ki hum dono creative hai. Right? But let's say ki honey jo hai wo sports mein bhi hai. So he is also sporty. But I am not. So इस वजह से हम दोनों अलग भी हो गए ना. सो इट्स लाइक वी ऑल आर ह्यूमंस, वी ऑल हैव क्वालिटीज विद इन अस, और हमारे में क्या क्वालिटीज है ना ये हमें बनाती है. तो इसलिए हम सब एक दूसरे से अलग है. किसी में कोई क्वालिटी ज्यादा होती है, किसी में कोई कम होती है. कोई बहुत क्रिएटिव होता है, कोई थोड़ा सा क्रिएटिव होता है. कोई आर्ट एंड क्राफ्ट में क्रिएटिव होता है, कोई राइटिंग में क्रिएटिव होता है ना. कोई डेकोरेट करने में क्रिएटिव होता है, कोई म्यूजिक में क्रिएटिव होता है. सो क्रिएटिव देखो है, बट अलग अलग डायरेक्शन में है, और कोई ज्यादा होता है, कोई कम होता है. कोई बहुत क्रिएटिव है लेकिन वो केयरिंग कम है. कोई बहुत केयरिंग होता है लेकिन वो क्रिएटिव कम है. राइट? तो क्वालिटीज हम सब में है. किसी में कोई क्वालिटी ज्यादा है, कोई क्वालिटी वो थोड़ी सी कम है. बट वो ज्यादा कम की वजह से क्या है, हम सब एक दूसरे से अलग है. वी ऑल आर डिफरेंट फ्रॉम ईच अदर, व्हिच इज व्हाई. Okay, so today we will try and explore our qualities by reflecting on ourselves ki hum sab mein kya qualities hain. So kya aisi qualities hain jo sirf honey mein hai uniquely, ya kya aisi qualities hain jo Sanket mein hai, kya aisi qualities hain jo Vanika mein hai. Okay, so what makes you Vanika, what makes you Sanket, what makes you Shaurya, what makes you Ananya. तो आज हम अपनी क्वालिटीज आइडेंटिफाई करेंगे. ओके, सो फॉर दैट आई विल जस्ट शेयर द स्क्रीन कि हम कैसे करेंगे. ओके, कैन यू ऑल सी द स्क्रीन? जस्ट शो मी अ थम्स अप इफ द स्क्रीन इज विजिबल. ओके, कांट राइट.
ओके सो मैंने बीच में एक गर्ल बनाई है. आप गर्ल की जगह कोई भी शेप यूज कर सकते हो. आप स्क्वायर, रेक्टेंगल, ट्रायंगल, ओवल, स्टार, स्माइली एंड एनी शेप दैट यू वांट टू यूज. या आपको गर्ल या बॉय बनाना है वो भी बना सकते हो. सो दिस सेंटर रिप्रेजेंट्स यू, इट्स यू. एंड इसके बाद आप उसमें लिखोगे व्हाट मेक्स मी मी, कि मुझे क्या चीज मैं बनाती है. और आप अपनी क्वालिटीज लिखोगे. तो आपको जो ब्लू लाइंस दिख रही हैं शेप के बाहर वो एरोज हैं. सो आप एरोज के बाहर लिखोगे और साथ में पिक्चर्स बनाओगे. नाउ फॉर एग्जांपल अगर मैं कहती हूँ दैट आई एम अ राइटर, सो राइटर के साथ मैं एक नोट पैड और पेंसिल का पिक्चर बना सकती हूँ, राइट. सिमिलरली इफ आई से आई एम अ प्रॉब्लम सॉल्वर, सो प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए मैं कोई भी एक सिचुएशन, लेट्स से आई कैन मेक अ सीजर एंड अ पेपर दैट आई कैन सॉल्व दैट प्रॉब्लम. सो क्रिएटिवली सोचो कि क्या आप अपने आप को कैसे रिप्रेजेंट कर सकते हो उस क्वालिटी को बाय ड्राइंग आल्सो, ठीक है. सिमिलरली अगर आप रीडर हो तो आप रीडिंग बना सकते हो. अगर आप हार्ड वर्कर हो तो आप हार्ड वर्किंग के लिए क्या करोगे, आप एक एंट बना सकते हो. Ant is very hardworking. So, आप ant को represent कर सकते हो to show that you are hardworking, right? You never give up. So, आप spider बना सकते हो that you never give up. Okay? Reflective हो. Reflective यानी आप सोचते हो, analyze करते हो सब situations को. तो आप ऐसे spiral thinking वाले बना सकते हो, right? So, be more creative in representing yourself, and this is how you have to represent it. And I'll just help you with certain words that you can use. इसके अलावा आप अपने words, अपनी qualities खुद भी लिख सकते हैं. But I'm just guiding you with certain words कि आप क्या-क्या words use कर सकते हो. Can you all see the second screen? Yes, you can. Okay. So आप words use कर सकते हो जैसे कि you are creative, you are confident, you are focused, you are caring, you are goal oriented, you are happy, honest, sensitive, don't give up, eager to learn, open-minded, imaginative, hopeful, calm, striving, hardworking, fair, loyal, forgiving, passionate, positive, kind, funny, leader, patient, curious, spiritual, humble, supportive, dependable. So, ye list of words hain. Aap, just to give you a little guidance, you can add your own words. That's not an issue. Okay? Is the task clear to all of us? हम सबको समझ आ गया हमने क्या करना है. यस एकांश, यू हैव टू यूज द शीट. एनीवन हु हैज एनी डाउट इन व्हाट वी हैव टू डू. हम सबको समझ आ गया. शो मी अ थम्स अप इफ यू हैव अंडरस्टूड व्हाट इज टू बी डन. आपने अपनी क्वालिटीज लिखनी है. Please show me a thumbs up. Okay, Arjun is giving me a thumbs up. What about others? Kavya, okay. All right, Honey has given a thumbs up. Right, so you can begin with the work. You will get 10 minutes and then we'll discuss. So quickly represent. आपने अपनी qualities लिखनी है जो आपको आप बनाती हैं. यस हनी. एक्सक्यूज मी मैम, हम पूछ रहे थे कि जो हम कोई से भी पिक्चर बनाएंगे वो पेंसिल से बना के उसके अंदर कलर करना है. हाँ जी. ओके मैम. या अगर आप डायरेक्टली कलर से ही बना सकते हैं, स्केच कलर से, तो आप वो भी कर सकते हैं. ओके, जरूरी नहीं है कि पहले पेंसिल से बनाना. इट्स अप टू यू हाउ यू आर कंफर्टेबल. कार्तिक, यू वांट टू आस्क समथिंग? कार्तिक शर्मा, अनम्यूट. यस मैम. हमारे के फॉर साइज शीट पे एक बॉय या गर्ल बनानी है और उसकी क्वालिटी लिखनी है. अपनी क्वालिटी लिखनी है. वो बॉय या गर्ल आप हो. ओके मैम. आपको अपनी क्वालिटीज लिखनी है, ठीक है, कि कार्तिक में क्या क्वालिटीज है. ओके शगुन. मैम, हम
कह रहे थे कि हमें पिक्चर कहाँ बनानी है? सेंटर में बेटा, एरोस से पहले, क्योंकि पिक्चर से आप एरोस एक्सटेंड करोगे ना लिखने के लिए. ओके और मैम, और सॉरी जस्ट अनम्यूट अगेन. मैम हम यू कहते हैं आप हमारा नाम चेंज कर दोगी? या टेल मी व्हाट्स योर नेम. मैम हम यू कहते हैं मैम हमारा नेम यशस्वी. जस्ट स्पेल इट. यशस्वी हाँ स्पेलिंग स्पेलिंग मैम YASHASHVI यशस्वी. यस मैम. ओके ओके. यस एकांश. Your choice, beta. You're representing yourself. Okay. Now you can write your qualities and you can represent pictures for the qualities. Yes, Ankit. मैम जैसे लड़की बनी है वैसे लड़का भी बना रहा है. संकेत इट्स योर चॉइस व्हाट यू वांट टू रिप्रेजेंट एज योरसेल्फ. दिस पिक्चर रिप्रेजेंट्स यू, तो आपकी मर्जी है आपको क्या पिक्चर से अपने आप को रिप्रेजेंट करना है. ठीक है एंड क्विकली डू द वर्क. यू जस्ट हैव 7 मोर मिनट्स लेफ्ट. Yes, Raghav. Excuse me, ma'am. Drawing book में drawing करनी है. किस में drawing करनी है बेटा? What did you say? Drawing book में. Are you wherever you do your life skills these things? So if you use sheet, अगर आप rough notebook करते हो तो आप rough notebook करिए. Okay? Okay, ma'am, ये हमें बनानी है. हाँ जी, ये बनाकर आपने अपना वो लिखना है. आपने अपनी qualities लिखनी है. Yeah. Okay. Okay. Yes, Ashna. Ma'am, हमें ये drawing में करना है. Where do you draw otherwise for life ये PDK classes के लिए बेटा आप क्या चीज use करते हो जब हम ऐसा कुछ writing work करते हैं तो? Ashna, please unmute. Ashna, unmute if you want to speak. Please don't play the game of muting and unmuting. Yeah. Where do you? All right. First decide what you want to do, okay? Okay, Anika. Ma'am, we can do rough diary mein bhi kar sakte hain. Yes. Shaurya. Ma'am, हमने स्पाइडर बनाई है.
क्या स्पाइडर भी बना सकते हैं? हमने नेवर गिव अप लिखा है कि स्पाइडर भी गिव अप नहीं करती। So yes, you can. Okay. All right. Last 4 minutes, people. मैम इसके अंदर क्या लिखना है? It's written there what makes me me. और बाहर आपने क्वालिटीज लिखने हैं। लास्ट 3 मिनट्स पीपल, जल्दी जल्दी करिए। Okay, is there anyone who's done? It's time. Let's discuss. Okay, Honey has done. Honey, just a second. Let me just change. Okay, yes, Honey. Excuse me, mommy, I'm okay. Okay, share. Right, would you like to share your, please share your qualities? No. मैम हम बताएं कि क्वालिटीज कौन कौन सी है? हाँ, ऑफ कोर्स, प्राउडली बताओ। क्रिएटिव, इंटेलिजेंट, स्लीपी, गुड, स्ट्रॉन्ग, हार्डवर्क, हेल्थी, एक्सपर्ट। ऑल राइट, सो यू आर एक्सपर्ट ऑफ व्हाट? साइकिलिंग, रनिंग। ओके, सो राइट एक्सपर्ट। आई विल मेक स्टंट। ओके, सो फिजिकल एक्टिविटी लिखो वहां पर साथ में, ठीक है? एक्सपर्ट इन फिजिकल एक्टिविटी। ओके, right.
Nice. So you are a small packet with loads of energy, huh? Okay, Anika. Mama, हम भी अपनी वो ऐसे ही बताएंगे. Yeah, please share. Yes, Mama. Smart, good. The funny active. Painter. Painter and very helpful. Okay. आपने जहाँ give बोला था ना अनिका, उसे giver करो, ठीक है? हाँ. Nice qualities, caring sort of, हाँ. So see, this way we see one thing that Anika is more of people's person with respect to caring and being a helping hand, and Honey is more of a energized person. So see, qualities कैसे अलग करती हैं हमें एक दूसरे से, देखा? Anika, I want you to also share after doing this activity, how do you feel, okay? एक मिनट, I'll just send you the prompt. Yeah, Anika. हाँ, आपने जब ये activity किया, आपको कैसा लगा? गुड. और आपने इससे क्या सीखा? कि हर किसी की कि जो वो होती है सोनेगी बाबर और चीजें वो अलग अलग होती है. राइट, हम सब की हर चीज करने अलग अलग होती है. वेरी ट्रू. ओके कार्तिक. मैम, हम आपको अपनी एक्टिविटी बताएं? Yeah, please go ahead. Yes, ma'am. Ma'am, honestly, great, nice, innocent, kind, clear, studious, and smart. Okay, it is studious. ठीक है? Studious नहीं होता, studious होता है. S-T-U लिखते हो ना? Yes, ma'am. Right. Okay, so now Karthik, after writing this, how do you feel? Ma'am, I am feeling like good. Okay. How this activity has helped you? Is activity ne aapki help kaise kari aaj? Ma'am, is activity mein ye pata chala ki hum sab ek saman nahi hai, hum sab alag alag hai. Okay. Right. Kavya? Yes, ma'am. Yeah, you're ready to share? Yes. Creative, hardworking people, grateful, nice, joyful, happy, think, smarty, brave, intelligent, strong. And I have also written that what does my name means. My name means a library of stories. Kavya means a library of stories. Okay, so your life is like a story, huh? With so many different qualities packed in all together. Yes. Right. So how this activity has helped you, Kavya? This told me that we are not all same. We are different, and our success is also different. We are definitely. That's a beautiful point that you've raised. कि जब हम सब अलग हैं तो definitely जो success है वो हम सब के लिए same तो नहीं हो सकती. Even that will be different. Very true. And किसी की success होगी कि उसे doctor बनना है, किसी को police बनना है. मेरी success है मुझे IPS IAS police officer बनना है. All right, great. You may mute, Kavya. Beautiful thoughts you've shared. Okay, Honey, you have shared. Now it's your turn to ask question.
Yes, honey. So what did you learn from this activity? Excuse me, ma'am. I know this activity with we are not same. People have different qualities and children have different qualities. So we are not same. Definitely. We are not same and each one of us has different qualities. Very true. Okay. Yashasvi? Yes, ma'am. Ma'am, I always smile every day. I never give up. I always think everything. I am creative. I always care of everything. I am active. And my name is famous. All right. So how did this activity help you, Yashasvi? Aapne is activity se kya sikha aaj? Ma'am ki humne alag-alag types ke hote hain. Alag-alag types ke kehte hain sir. Alag-alag types ke hamare paas qualities hoti hai. जैसे कि किसी के पास वो किसी के पास गिव अप की क्वालिटी होती है नेवर गिव अप की और किसी के पास क्रिएटिव की होती है. राइट. सो द मेन पर्पस ऑफ दिस एक्टिविटी जो आपने अभी करी उसके दो थे. वन, एक तो आप अपने आप से कनेक्ट हो, वो सेल्फ अवेयर बन, अपने बारे में जानो. हम कभी भी जब रोज बैठे होते हैं कभी हम सोचते हैं अपने बारे में कि हम किस चीज में अच्छे हैं, हम क्या काम कर सकते हैं, हमें क्या करना चाहिए और या मुझे क्या सीखना है, और नहीं सोचते ना. सो वन वॉज टू रिफ्लेक्ट, टू कनेक्ट विद आवर सेल्फ और ये आइडेंटिफाई करना कि मुझ में क्या क्वालिटीज हैं जो मुझे बनाती है. ओके. एंड द सेकेंड मेन पर्पस ऑफ दिस एक्टिविटी वॉज to understand that each one of us is different. But जब हम अपने आप को compare करते हैं तब हम ये बात सोचते हैं मेरा friend तो dance बहुत अच्छा करता है, हाँ मेरा friend कितना intelligent है, but हम ये तो भूल जाते हैं कि उसकी qualities और मेरी qualities तो अलग हैं, तो मैं कैसे compare कर सकती हूँ. For example, मैं आपको apple दूँ और मैं आपको orange दूँ और मैं कहूँ compare them, क्या आप compare कर सकते हो, जबकि दोनों fruits हैं, but apple उसका टेस्ट अलग है, वो ऑरेंज जैसा तो नहीं है. एप्पल स्वीट है, ऑरेंज टैंगी है. सिमिलरली हम उसे खाते हैं, जैसे हम एप्पल का पील भी खाते हैं बट हम ऑरेंज का पील तो नहीं खाते. सिमिलरली उसका रोल क्या है हमारे बॉडी में, वो हमारे बॉडी के लिए कैसे बेनिफिशियल है. अब ऑरेंज विटामिन सी है, वो हमारी बॉडी को स्ट्रांग बनाती है और राइट बाय प्रोटेक्टिंग फ्रॉम डिजीजेस, और एप्पल फाइबर है उसमें ज्यादा, तो इट हेल्प्स इन आवर डाइजेशन मोर. सो देखो उनका रोल भी अलग है, तो मैं दोनों चीजों को कैसे कंपेयर कर सकती हूँ, मैं कैसे कह सकती हूँ कि एप्पल बेटर है या ऑरेंज बेटर है, मैं नहीं कह सकती. इसी तरीके से हम सब लोग अलग हैं, हम सब में अलग अलग क्वालिटीज हैं, तो हम अपने आप को कंपेयर नहीं कर सकते किसी से. क्यों? क्योंकि मेरे जैसे तो मैं ही हूं ना, सिर्फ कार्तिक जैसा तो सिर्फ कार्तिक ही है. राइट. यशस्विनी जैसा तो यशस्विनी है सिर्फ, और कोई तो नहीं है. तो जब मैं कंपेयर करती हूँ ना, तो मैं ये भूल जाती हूँ कि मेरे जैसे तो और कोई नहीं है, तो मैं किससे कंपेयर कर रही हूँ. ओके. सो दिस इज व्हाट वी नीड टू रिमेम्बर ऑलवेज, दैट यू आर आल्सो समथिंग. तो अगर आपने जो क्वालिटीज हैं आप वैसे ही हो. नाउ आफ्टर दिस वी मूव ऑन टू द सेकंड द लास्ट एस्पेक्ट ऑफ द हेल्थ, दैट इज इमोशनल हेल्थ. हमने फिजिकल हेल्थ समझ लिया, हमने सोशल हेल्थ समझ लिया, अब हम मेंटल हेल्थ पर आए. मेंटल हेल्थ हमारी क्या है? हमारे थॉट्स, हमारे फीलिंग्स, हमारे इमोशंस, हम कैसा फील करते हैं, हम कैसा सोचते हैं, ये हमारी मेंटल हेल्थ है. राइट. तो अब हम अपने आप से कनेक्ट और कर रहे हैं बाय नोइंग आवर फीलिंग्स. अब हम सबको गुस्सा आता है, राइट right? हम सब हैप्पी फील करते हैं, हम सब सैड होते हैं, पर हर किसी की सिचुएशंस अलग है ना. अब अगर लेट्स से मैं लिजर्ड को देख के डर जाती हूँ और दिव्यांश स्नेक को देख के डरता है, बट डरते हम दोनों हैं, लेकिन सिचुएशन देखो अलग है. मैं लिजर्ड से डर रही हूँ, वो स्नेक से डर रहा है. सिमिलरली एक्साइटेड, लेट्स से कि अनन्या जो है वो एक्साइटेड होती है जब वो
जब वो मार्केट जाके शॉपिंग करके आती है. ओके, शी इज वेरी एक्साइटेड व्हेन शी बाइज अ न्यू ड्रेस फॉर हरसेल्फ एंड आई एम एक्साइटेड व्हेन आई गो एंड एक्सप्लोर न्यू प्लेसेस. सो इमोशंस हम सबके सेम है, बट हम कब कौन सा इमोशन किस सिचुएशन में फील करते हैं वो हम सबके लिए अलग होता है. ओके, सो टुडे वी विल कनेक्ट विद आवर इमोशंस ऑल्सो बाय मेकिंग आवर इमोशन बी. I'll just share the screen with you to make you understand this. So, ये आपका emotion wheel है और हमारे 8 emotions कौन से हैं? Happy, angry, worried, proud, sad, excited, surprised, scared. अब आपने अपने पास ऐसे ही wheel बनाना है जिसमें 8 इमोशंस लिखने हैं आपने. ये 8 इमोशंस हैं, ठीक है? और उसके बाद आपने हर इमोशन के लिए सिचुएशन लिखना है. फॉर एग्जाम्पल हैप्पी. सो मैं कब हैप्पी फील करती हूँ? आई फील हैप्पी व्हेन आई एम एबल टू कंप्लीट माय डेज टाइम टेबल जो मैंने अपने लिए बनाया, जब वो मैं पूरा कर लेती हूँ आई फील हैप्पी दैट माई डे वॉज प्रोडक्टिव. ठीक है, सो दिस मेक्स मी हैप्पी. नाउ वॉट मेक्स मी एंग्री? आई फील एंग्री ask for help and person does not understand, so I get angry. Then worried होता है घबरा जाना. आप कब घबरा जाते हो? मैं घबरा जाती हूँ जब एकदम से कोई ऐसा काम आता है जो मुझे नहीं पता and I get a bit worried कि कैसे होगा, क्योंकि मुझे तो नहीं पता ये कैसे होगा. I already have a plan, so that makes me worried. Okay, similarly proud. आप अपने पे proud का feel करते हो. Sad, आप उदास कब होते हो? Excited, आप कब एक्साइटेड होते हो? ओके, एक्साइटेड इज उत्साह से भरना. देन सरप्राइज्ड, आप कब हैरान हो जाते हो? आप कब डर जाते हो? सो आप अपनी सिचुएशंस इस इमोशन व्हील में लिखेंगे और चाहे तो आप साथ में पिक्चर भी बना सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल आप प्ले करते हो फुटबॉल, सो यू फील हैप्पी. तो आप यहाँ पर लिखकर प्लेइंग फुटबॉल लिखकर आप साथ में फुटबॉल का पिक्चर प्ले करते हुए भी स्टिक फिगर के साथ बना सकते हो. सो यू कैन बी क्रिएटिव इन योर एक्सप्रेशन. Okay, so complete your emotion wheel. Is the task clear to all of us? Just show me a thumbs up agar hame emotion wheel samajh aa gaya. Okay, right. And you can take the screenshot of this. Aap iska picture apne paas leke rakh sakte hain. Agar aapka work complete nahi ho raha abhi to aap kar sakte hain. Theek hai? Okay, the few people have raised hand. Let's listen to them in the meanwhile. And others, please start with your emotion wheel. Yes, Ananya? मैम हमारा देख लीजिए. बताइए, आपको बेटा रीड करना पड़ेगा. रीड, ओके. मैम हैप्पी एंग्री वरीड प्राउड. बेटा सिचुएशंस लिखो. आप वेट आप हैप्पी को बोल रहे हो. लिखो. व्हेन आर यू हैप्पी? व्हेन आर यू एंग्री? व्हेन आर यू वरीड? लिखना है आपने साथ में. आपने सिर्फ ये व्हील नहीं बनाना. ओके, सिचुएशंस भी लिखो साथ में. ठीक है मैम, हमने ये लिखा है सीक्रेट एंग्री ऑनेस्ट काइंड फनी हार्ड वर्किंग एक्साइटेड हैप्पी केयरिंग सैड. ओके, नाउ मेक योर इमोशन व्हील आल्सो. ठीक है, मैंने ये देख लिया आपका. अब आप अपना इमोशन व्हील भी बनाओ. और आपने जो लिखा है आपने अपने इमोशंस लिखे हैं व्हेन यू से एंग्री एंड ऑल. संकेत, यस मैम, योर हैंड इज रेज्ड बेटा. मैम वो मैं अपनी क्वालिटी बताऊं? हाँ, प्लीज क्विकली टेल. ओके, टॉल, फिट, हेल्दी, हैंडसम, स्मार्ट और इंटेलिजेंट. Okay. So you are happy after writing these qualities? Okay. Now will you start with your emotion wheel? Okay, ma'am. All right. Fine. अब इसमें बेटा situations लिखो, ठीक है? या आप कब कौन सा emotion experience करते हो? आप कब happy होते हो? तो वो हैप्पी वाले कॉलम में लिखो. आप कब एंग्री होते हो? वो एंग्री वाले कॉलम में लिखो.
ओके क्या है? कुछ कब होता है संकेत? जब उसको मन पसंद मेरा गोला देखना। तो बड़ा गोला बना लो। ओके अनिका सुनाना चाहती हूँ इसके ऊपर। तो ओके सस्टेनेबल तो आ रहा था शायद। Yes, ma'am. चलो मैं एक बार मैं रिफाइन मैं अपना डालता हूँ तो आप एक बार चेक करो। और मैं मुझे लगता है कि इसमें प्रॉब्लम होनी नहीं चाहिए। जैसे मैं आपको दिखा देता हूँ, मैं आपको शेयर भी मैं आपको जैसे दिखा देता हूँ एक बार मैं डाल दूँ। Classmates and तो मैं आपके साथ जैसे भी शेयर करूँगा। All right. Beautiful thought, Anika. Yes, Yashasvi. आपने मोशन व्हील बना लिया बेटा, ये तो आपने मुझे बता दिया था ना रीड करके। या मेक योर इमोशन व्हील नाउ। ओके या यस दिव्यांश क्या प्लीज गो अहेड। हम आर्ट एंड क्राफ्ट स्केचिंग राइटिंग क्रिएटिव हार्ड वर्क स्मार्ट ड्रीमी प्लेइंग। वाओ सो इट गोज वेरी वेल विद योर आर्ट। हां यू ड्रीम एंड यू इमेजिन एंड यू क्रिएट। नाइस नाउ यू कैन डू योर इमोशन व्हील एज वेल। ओके ओके मैम। यस अनन्या बनानी है। हाँ जी बेटा इमोशन व्हील आप बनाओगे तभी तो लिखोगे ना उसमें। ये आपने कर लिया ना, अब नेक्स्ट शीट पर बनाएंगे। ये आपने अपनी क्वालिटीज लिखी हैं, अब आप अपने इमोशन व्हील में अपने फीलिंग्स देख रहे हो कि आप कब हैप्पी होते हो आप कब सैड होते हो। ओके ओके मैम। या people, we have only 1 minute or 2 minutes more. I request you to take the screenshot so that I can come back in the chat and give you the homework. So please take the screenshot of this. Agar aapne pura wheel abhi nahi kiya hai to. Bhavnish, you have taken the screenshot? Yes, ma'am. Are you working? Aap kaam kar rahe ho? Say yes or no. Kyun? अगर आप काम नहीं करोगे तो अपने आप से कनेक्ट कैसे होगे बेटा, फिर हमारा पर्सनालिटी डेवलपमेंट कैसे होगा, फिर हम कॉन्फिडेंट कैसे बनेंगे। यस और नो? यस मैम। सो डू योर वर्क। ओके ओके मैम। ओके आई विल स्टॉप द स्क्रीन शेयर हियर सिंस इट्स ऑलरेडी टाइम। ओके पीपल आई एम टाइपिंग योर होमवर्क। आपका जो व्हील में बचा है आपको कंप्लीट करके नेक्स्ट क्लास में शेयर कर सकते हैं। कंप्लीट योर इमोशन व्हील। और इसके अलावा आपने डू पेज 2.85.86 ऑफ योर बुक। तो पेज टू जो है वो आपकी सेल्फ अवेयरनेस पर ही है। इट इज अबाउट यू अबाउट योर लाइक्स एंड डिसलाइक्स। एंड पेज 85 इज एंड 86 इज अबाउट योर फीलिंग्स जो हम अभी कर रहे थे। ओके सो जस्ट डू दिस अलोंगसाइड एंड इन द नेक्स्ट क्लास जब आप अपना इमोशन व्हील बना चुके होंगे आई विल बी आस्किंग यू टू शेयर अबाउट योर लर्निंग फ्रॉम इट कि आपने उस एक्टिविटी से क्या सीखा है।
Okay, clear? So we wind up with the session here. Have a wonderful day. Enjoy your day. See you all another time. Bye-bye. Have a good day, ma'am. Bye-bye. Have a good day. Bye, ma'am. Have a good day, ma'am. Have a nice day, ma'am. Have a nice day, ma'am. Excuse me, ma'am.